दोस्तों आज मैं आपको गले के ख़राब, जैसे गले में सूजापन, गला ख़राब हो जाए और गले में कुछ खराश हो जाए, खांसी हो जाए और गले की वजह से बहुत सी बीमारियां हमें पकड़ लेती हैं, जैसे बुखार, नज़ला, खांसी और तमाम बीमारियां हमारे आ जाती हैं और सर में दर्द होने लगता है। तो इन तमाम बीमारियों के लिए मैं आज आपको घरेलू इलाज बताऊंगा। बहुत से लोगों ने पहले बताए होंगे, लेकिन मेरा ख़ास तौर से एक नया जो मैंने तजुर्बा किया है, जो बिल्कुल ठीक हो जाता है गला, और उसके लिए आपको जो है मैं आपको ये बातें बताऊंगा। गला ख़राब होने पर हमारे जो है बॉडी जो है दर्द होने लगता है और हम सिर में दर्द होने लगता है हमारे, और हमारे अंदर आलकस भर जाता है। तो इन सब को दूर करने के लिए आज मैं आपको घरेलू उपाय बताऊंगा। अब जैसा कि मौसम बदल रहा है और गला ख़राब होने के भी अंदेशे हैं, तो इसके परहेज़ ये हैं कि खट्टी चीज़ों का परहेज़ करें। और जैसे मतलब नींबू वगैरह है तो इसे कम कम खाएं, और खट्टी ठंडी चीज़ें गले के लिए ख़राब रहती हैं, सब जानते हैं। तो दोस्तों, चाहे बच्चा हो, बूढ़ा हो या जवान हो या महिलाएं हो, मैं सबके लिए ये नुस्खा बता रहा हूँ। पहला नुस्खा जो है ये है कि एक गिलास पानी लें। एक गिलास पानी में इतनी बड़ी अदरक ले लें, उसे कूट करके जो उसे डाल लें, और उसमें जो है 5 पत्ते तुलसी के डाल लें और थोड़ी सी 4 लौंग डाल लें। इन सब को उबाल लें। जब बॉयल कर लें, मतलब जो उबल जाए, और वो जब आधा गिलास रह जाए तो उसे सूप ऐसे धीरे धीरे करके गले के लिए बहुत अच्छी चीज़ें हैं। जब जम्भाई आए तो ऐसे कर सकते हैं, जिससे गले की नसें जो हैं ठीक हो जाती हैं। और एक गले के लिए आसन भी है, ये थोड़ा सांस को रोकें और जिससे गले पर ज़्यादा मतलब जोर दें, जिससे गले की नस जो हैं खुल जाएं। और दूसरा आसन ये है, ऐसे गले का 2-4 बार करें, जिससे काफ़ी आराम मिलेगा। दोस्तों, दूसरा नुस्खा जो है वो ये है कि गले का जो है गर्म पानी ले लें और उसमें थोड़ा नमक मिला करके उसके गरारे करें, जिससे गरारे करेंगे तो उससे भी काफ़ी राहत मिलती है। और इससे कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है, कोई नुकसान भी नहीं है। और अगर जो ज़्यादा गला ख़राब है, ठीक ही नहीं हो रहा किसी भी दवाई से या किसी भी घरेलू इलाज से, तो फिर डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं। दोस्तों, एक छोटी सी गोली भी आती है, विनकोल्ड भी ले सकते हैं, आधी आधी गोली सुबह शाम, तो उससे भी बहुत फ़ायदा होता है। इससे का कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है, कोई नुकसान भी नहीं है। तो दोस्तों, ये थोड़े से मेरे नुस्खे थे जो गले को ठीक करने के लिए थे। और मेरा वीडियो कैसा लगा, मेरा चैनल कैसा लगता है आपको, आपकी मर्ज़ी है, सब्सक्राइब करें या ना करें, मेरी कोई ज़बरदस्ती नहीं है। दोस्तों, आप करें ना करें वो आपकी मर्ज़ी है। और मेरा चैनल का नाम है घरेलू इलाज डॉक्टर जावेद। दोस्तों, आगे मैं बताऊंगा कि गले को ठीक कैसे कर सकते हैं, गले में खराश या खांसी होने पर क्या करें। तो एक बड़ा वो ले लें बर्तन और उसे गर्म पानी से भर लें, और उसे चारों तरफ से तौलिया लगा करके, आंखें बंद कर करके, मुंह बंद कर कर, मुंह और इससे जो है वो भाप लें, जिससे जो है गले की जो है सारी नसें खुल जाती हैं। इससे बहुत आराम मिलता है। और जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, बस यही मेरी बातें थी। अगर जो अच्छी लगें तो शेयर ज़रूर करना।